फ्रेंड्स, मैं हूं आकाश मौर्य। आप देख रहे हैं आकाश मौर्य स्टार टेक्निकल। तो देखिए, मेरे पास एक ब्लूटूथ ईयरफोन है। ये चाहे जिधर फोल्ड कर सकते हैं आप, चाहे ऐसे वैसे इधर इधर मोड़ सकते हैं। ये देखिए, तो इसमें क्या हुआ है, इसका जो ये वायर, ये देखिए यहाँ से टूटकर निकल गया है। मैं आपको बताऊंगा इसे रिपेयर करने के लिए। आप इसे कैसे रिपेयर कर सकते हैं। सर्वप्रथम हम इसे माचिस से या लाइटर से हल्का सा जला लेंगे। ठीक, हल्का सा, थोड़ा सा। ठीक, तो जलाते हैं। तो फ्रेंड्स, हम इसे जला लिए। ओके, अब इसे हम सोल्डर आयरन से कर देंगे, किंतु सबसे पहले हम इस ईयरफोन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ये पेट्रोल है। इसको लगा लेने से ये इंसुलेटर थोड़ा नरम हो जाता है और आसानी से ये ईयरफोन खुल जाता है। तो हम इसे अभी देखिए, हम इससे लगाएंगे। एक ब्रश ले लेना है या किसी भी सहायता से इसे लेकर इस पेट्रोल को जो है इस पर रगड़ना है। खूब अच्छी तरह से इसे रगड़ दें, बहुत आसानी तरीके से। इसके जहाँ से ये कवर रिमूव होता है, मतलब जहाँ से इसका खुलने का तरीका है, वहाँ पर अच्छे से लगा देंगे। अब इसका जो इंसुलेटेड है थोड़ा नरम हो जाएगा अभी सूखने के बाद। अब हम इसके कवर को हम रिमूव करेंगे। देखिए, बहुत आसानी तरीके से ये रिमूव हो जाएगा, एकदम नर होगा। ये 100% सच है। आप आजमा लीजिएगा किसी भी कवर पर रिमूव करने के लिए। 100% ये सच है कि पेट्रोल लगाने से बहुत आसानी से रिमूव हो जाता है कोई भी कवर। तो देखिए, हमने रिमूव कर लिया। अब देखते हैं क्या होता है। ये इसका बैटरी है और ये चार्जर पिन है, और ये जो SD कार्ड लगाने के लिए दिया गया है, और ये IC है। ये माइक है, आपको दिखेगा, ये माइक है। और ये जो है ये बटन, उसका बटन है प्रेस करने के लिए। फ़ोन उड़ जाता है, कम तेज आवाज़ होता है। और देखिए, इसका एक टर्मिनल यहाँ पर जुड़ा हुआ है, और एक टर्मिनल देखिए यहाँ से जुड़ा हुआ था जो टूट गया है। मैं दिखा रहा हूँ। ये टर्मिनल यहाँ पर जुड़ा हुआ था। देखिए, 2 टर्मिनल है, तो हम इसमें ज्वाइंट करेंगे। ठीक है, तो सर्वप्रथम इसे बराबर बराबर काट लेंगे। काटने के बाद इसमें एक पेस्ट लगा लेंगे। हमारे पास ये केमिकल है जिसे लगा देने सोल्डरिंग पकड़ लेता है आसानी से। ओके, तो हम आयरन द्वारा इसे सोल्ड कर देंगे।
अभी आयरन नहीं हुआ है। इसे आवश्यकता अनुसार काट देंगे, वरना ये ज़्यादा रहेगा तो शार्ट करेगा। बहुत कम जगह होता है। ठीक, अब इसे सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डरिंग बहुत बेस्ट करना होता है इसमें, वरना ये देखिए बहुत अच्छी तरह से सोल्डरिंग हो चुका है। अब हम इसका ये लग था जो टूट गया था, तो उससे हम निकाल कर फेंक दिए और नया लग लगा देते हैं। नया क्या, वही पुराने वाला। अब इसे हम प्लायर से या किसी चीज़ से दबा देंगे। ये हो गया। अब हम इसे कवर को अपनी जगह वापस कर देंगे। ठीक, ये वाला साइड जो है इधर ही रहेगा।